तौहीद के साथ अमल व सलामती के साथ पायत में तक भी हाजरीन इस बजन में शरीक हुए रहता कि नेकी की तमन्ना और आलम में आमीन रब्बना तक़बल मिन्ना इन्नका अंता समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंता तव्वाबुर रहीम। परवरदगार आलम, आज हमने यहाँ पर सेहत के अभाव जो यहाँ पर तशरीफ लाते हैं या अल्लाह ये जो आगे पीछे कचरा इसी तरह डाल देते हैं या अल्लाह ये हमारे नौजवानों ने इसके लिए मुहिम का आगाज किया है या अल्लाह इन नौजवानों के जज्बों को अपनी पाक बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाओ या अल्लाह फिर इसको पूरे डिस्ट्रिक्ट के अंदर हम सबको इनके साथ तआमुल करने की तौफीक अता फरमाओ। जैसा कि आपके इल्म में है कि हम दी नेचर फ्रेंड तंजीम के हवाले से बजट का इस्तेमाल किया गया था, लेकिन इसको मुख्तसर से मुख्तसर करने का इरादा किया गया है। तो मैं इस बजट का आगाज
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله مولانا العظيم تو آج میں دعوت دیتا ہوں محمد زین مجید پریزیڈنٹ آف نیچر فرنڈ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النظافة نصف الإيمان میں سب سے پہلے آنے والے تمام مہمانان گرامی کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا بالخصوص اسسٹنٹ کمشنر آف کوئٹہ سید عباس شاہ صاحب پریزیڈنٹ آف کوآرڈینیشن کونسل کوئٹہ ظفر اقبال غازی صاحب چیف آرگنائزر آف کوآرڈینیشن کونسل آف کوئٹہ این جی اوز فہد عبداللہ اور چیئرمین آف احساس ٹریڈیشن ٹرسٹ احسن نثار کو اور باقی بھی تمام مہمانوں کو کہ جو اپنا قیمتی وقت نکال کر ہماری اس چھوٹی سی کاوش کا حصہ بنے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا النظافۃ من الایمان صفائی ایمان کا حصہ ہے اسلام کی تعلیمات ہمیں صفائی کا درس دیتے ہیں اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا صفائی صرف ایک مذہب کا معاملہ ہے یا یہ بحثیت انسان بھی ضروری ہے آج سائنس اور ٹیکنالوجی کے اس دور میں نہ نظر آنے والے جراثیم جو ہم نہیں دیکھ سکتے وہ بھی آج نظر آ رہے ہیں جس کی ایک بڑی مثال کرونا وائرس ہے زندہ قوم میں صرف اپنے ہاتھ منہ اور پاؤں کو ہی صاف نہیں رکھتی بلکہ وہ اپنے گھر گلی محلے اور کھیل کود کے میدانوں کو بھی صاف رکھتی ہیں آج کا یقین یہ پروگرام آپ کا اور ہمارا ایک ایجنڈے پہ اکٹھے ہونا اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے میں اپنی ٹیم کی نیچر فرینڈ کی وساطت سے اہلیان علاقہ اور سامعین کو یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ ہماری یہ بننے والی شہرگاہ کوٹ پٹیاں جو کہ مقامی اور غیر مقامی سیاحوں کا مرکز بنتی جا رہی ہے یہاں پہ آنے والے سیاحوں کا خیال رکھا جائے اور انہیں صفائی کی تلقین کی جائے میں ایک بار پھر سے آپ تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہماری اس کاوش کا حصہ بنے اور اپنی ٹیم کا بھی کہتے ہیں کہ کوششوں سے یہ سب سب ممکن ہو سکتا ہے جناب اسسٹنٹ کمشنر آف مظفرآباد جناب محمد صداقت صاحب سے پرتمس پوچھتے تھے سر سے تمام احباب ینگسٹرز کا اور کچھ لوگ سینئر ہیں عمر میں بڑے ہیں میرے والد صاحب کو لے کے آئیے سب سے تہے دل سے شکریہ کہ آپ لوگوں نے جو ہے یہ ایک ایکٹیویٹی آرگنائز کری جو انوائرمنٹل فرینڈلی ہے اور اس میں جو ہے وہ ہمیں بھی آنے کا موقع دیا کہ ہم آپ ساتھ کھڑے ہو کے اس چیز کو پروموٹ کر سکتے ہیں برادر بات اس طرح ہے کہ موجودہ دور میں ارمنائزیشن پاپولیشن ایکسپلوژن یعنی کہ آبادی کا تناسب ریپڈ پیس سے بڑھ رہا ہے اسی کے ساتھ ساتھ جو ہیومن ریفیوجیز ہیں یا آپ کہہ سکتے ہیں ویسٹ ہر بندہ ہمیں سے جو بھی ایکٹیویٹی کرتا ہے کھاتا ہے پیتا ہے اٹھتا ہے بیٹھتا ہے وہ کچھ نہ کچھ ریفیوز جنریٹ کرتا ہے جو ویسٹ فارم میں کہیں نہ کہیں ڈسپوز ہونا ہوتا ہے چاہے ہم گھر میں کچھ کرتے ہیں بازار میں کچھ کرتے ہیں ڈیگریڈیبل یا بایو ڈیگریڈیبل ویسٹ جنریٹ کرتے ہیں ان دا فارم آف ریپرز باٹلز اور ادر چیزیں جن کا آپ پراپرلی ڈسپوز آف کرنا بڑا ضروری ہے کیونکہ یہ کلائمیٹ اور گرین جتنا بھی ہمارا یہ بیڈس ہیں گرینری ہے ہمارے اس میں کہتے ہیں کہ یہی اس کی بیوٹی ہے جب ہم اس کو پریزرو کر لیں گے یا ایٹ لیسٹ ویسٹ کو مینیمائز کر لیں گے تو ہمارے علاقے کی خوبصورت نظر آئیں گے اور ٹورسٹ کو فائدہ ہوگا کہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ بڑا پوزیٹو آپ لوگ اپنا سیلف ہیلپ کر لیں گے یہ جو آپ باکس لگا رہے ہیں لیٹر باکس یا ویسٹ باکس کہتے ہیں کہ جو بندہ آئے وہ اس کے اندر اپنا ویسٹ ڈسپوز آف کرے ایونچولی جو ہے اس کو میکینزم بنا کے اس کو ڈسپوز آف کرے بلکہ میری ایک چھوٹی سجیشن یہ ہوگی کہ جس ایریا میں آپ لگا رہے ہیں یہ اوپن پلیسز ہیں
तो आप कुछ नौजवान है सेल्फ कंट्रीब्यूशन से ये लोकल कंट्रीब्यूशन से इवेंचुअली जब ये बेहतर हो जाएगा डोनर्स बन जाएंगे जहाँ पे ये मैक्सिमम लोग होते हैं वहाँ करीब चार बाई चार का चार बाई छः का गड़ा मारना है सीट का मोस्टली या पंद्रह दिन बाद या मंथली आप ये बॉक्स उतार रहे हैं या बॉक्स को खाली करके तो उसमें डीप डाउन किया गड़ा उसमें ये डाला परमानेंटली ये आपका एक्सप्रेशन बन जाएगा कि आपका ये रिफ्यूज कहीं नजर नहीं आएगा और आप जो एफर्ट है ये बड़ी प्रोडक्टिव और बड़ी फ्रूटफुल होगी। तो मैं ये चाहूंगा कि मेरे जो कोलीग हैं दोस्त हैं यहाँ के मुकामी एसी हैं वो इसके जरा सैर शुरू करें। मैं बीइंग लोकल जो एचआर एक दो सजेशन देना चाह रहा हूँ। वंस अगेन आई वुड लाइक टू अप्रिशिएट एवरीवन कि आप लोगों ने इतना जबरदस्त एक्टिविटी ऑर्गेनाइज की है और इसको कंटिन्यू करें। मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप लोगों से कि आप जो है ये फॉरेस्ट जो है ना इस कवर को बचाएं और जो ट्री प्रिजर्वेशन की अवेयरनेस की लोगों में शऊर बेदार करें। ये यंगस्टर्स अच्छे तरीके से कर सकते हैं बड़ों की सरबराई में कि दरख्त मत काटना दे लोगों को चेहरे मत देखें रिश्तेदारियां मत देखें तलक मत देखें ये दरख्त बचाएं ये आपके दरख्त हैं। और अभी ये मिलियन जो ट्रीज प्रोजेक्ट है सलामी ट्री आ रहा है उसमें से आपको कुछ मिले तो यहाँ को ट्राई करके यहाँ दरख्त लगवाएं। आप जितने फॉरेस्ट कवर को इम्प्रूव करेंगे उतनी इस इलाके की ब्यूटी बेहतर होगी और मौसम बेहतर होगा इंशाल्लाह। फिर आएंगे यहाँ पे सबसे पहले मैं जितने भी जमा है उनका शुक्रिया अदा करता हूँ और उनकी तरफ से जो एक कोशिश की गई है उसको खराज तहसीन पेश करता हूँ। ये जो दी नेचर फ्रेंड्स के नाम से एक नई एनजीओ बनने जा रही है। तीन चार दिन पहले ये नौजवान मेरे साथ मिले गाजी साहब तो सबके साथ होते हैं गाजी साहब। कोई भी एनजीओ हो लोकल हो रीजनल हो नेशनल हो इंटरनेशनल जो जिस एनजीओ का यहाँ एक्सेस है उसकी सरपरस्ती यही करते हैं। मैं इनका भी शुक्रगुजार हूँ कि हर वक्त इस माशरे की बेहतरी के लिए जो भी कदम उठाया जाता है ये वहाँ मौजूद होते हैं। फजल हक साहब आपका भी शुक्रिया। जितने नौजवान कुछ के नाम मुझे याद हैं जो ज्यादा चेहरे तो पहली दफा ही मैं देख रहा हूँ मेरे दानू दोस्त मिलते रहते हैं मौलाना साहब के साथ आए तारुफ हुआ है। तो सच्ची बात है कि राजा साकिब साहब ने मेरे लिए कुछ छोड़ा है ना कोई अप्रिसिएशन की बात करने के लिए लफ्ज छोड़े हैं ना कोई जुमला छोड़ा है और ना कोई तजावीज छोड़ी है। ये बड़े इंटेलेक्चुअल आदमी है और हमारा वास्ता इनके साथ काफी अरसे से है और हमें इन्हें सिर्फ सुनना ही होता है सुनाने की हिम्मत हमारे पास है। बुनियादी तौर पर जो यहाँ मेरी जिम्मेदारियां हैं बतौर इंतजामी अफसर इससे हट कर ना बाई नेचर मैं फॉरेस्टर हूँ और मेरा इस तरह के जो टूरिस्ट स्पॉट हैं या इस तरह के हमारे जो रिसोर्सेज हैं जो नेचर की बेहतरी के लिए हमारे लिए अल्लाह ताला की तरफ से खास तोहफा उनके साथ मेरा एक जज्बाती तल्लुक बड़ा गहरा तल्लुक है। तो मैं आज ये जो नौजवान हैं इनको एक नया नाम दूंगा उर्दू में मैं क्या कहूंगा कि ये जो क्रिएटा के अंदर ये थोड़ा सा सेगमेंट है थोड़ा नहीं होगा ज्यादा होंगे लेकिन शायद सारे सेंसिटाइज नहीं होते हैं इनको फरजंद फितरत का नाम दूंगा फरजंदान फितरत। तो मैं आप फरजंदान फितरत से ये गुजारिश करूंगा कि जो कोशिश आपने की है आप इसको आगे लेकर चले मैं आपके साथ हूँ हमारी सारी इंतजामिया आपके साथ है लोग आपके साथ हैं जितनी यहाँ लोकल एनजीओ हैं वो आपके साथ हैं इस काम को आगे बढ़ाना है। जब आपने वेस्ट कलेक्शन की तरफ आप बढ़े हैं तो अगले दिनों में आपने एक नौजवानों को इकट्ठा करना है तो जो यहाँ वेस्ट पड़ा हुआ उसको हमें इकट्ठा करना है ठीक है जी सारा वेस्ट इकट्ठा करें और जिस तरह सलाहकार साहब ने मशवरा दिया है कि कोई एक जो है ना वो डंपिंग साइट होनी चाहिए बनी होनी चाहिए जहाँ प्रॉपर डिस्पोजल इसका हो जहाँ मेरी जरूरत पड़ेगी इस तरह की एफर्ट में मैं वहां खड़ा होगा आपके साथ। मेरे कमर तो आपके आप सबका इन नौजवानों का गाय साहब का सबका शुक्रिया अदा करते हुए जान चाहूंगा। अस्सलाम वालेकुम तहसील कुरेटा मोहतरम वसीम अब्बास साहब मिशनर मुजफ्फराबाद राजा सदाकत साहब रद्दुल फसाद के अजीम मुजाहिद अजीम शहीद के वालिद राजा अदालत खान साहब चेयरमैन
वाइस चेयरमैन और मैं मशाइख कौंसल आजाद कश्मीर साहबजादा फजल आकर नक्शबंदी साहब दी नेचर फ्रेंड्स के जिम्मेदारान एहलियाने कोट बटिया अस्सलाम वालेकुम। आज नौजवानों की मैं समझता हूँ कि असिस्टेंट कमिश्नर कोटा आपने एक बड़ा काम किया। ये नौजवान शायद आप ना आते तो इनके अंदर जो जज्बा था वो मान पड़ जाता, लेकिन आपने उस जज्बे को जिस तरह पौधे को पानी दिया जाता है आपने इन नौजवानों को ऑक्सीजन दिया और खून दिया और आज अल्हम्दुलिल्लाह इनके चेहरे आप देखे किस तरह चमक रहे। मैं साथ साथ इनकी तरफ से आपकी एक ख्वाहिश थी कि शहर के अंदर तो इन नौजवानों ने वादा किया कि शहर के चार पॉइंट बल्दिया के साथ मिलकर आप जो भी निशानदेही करेंगे वो चार पॉइंट के ऊपर ये बड़े ड्रम कूड़े के ये लगाएंगे, वो झूलने वाले ड्रम लगाएंगे, ये इंशाल्लाह उसके ऊपर भी काम करेंगे। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हमें हमारे लीडरों को एहसास इंसानियत दे और इन नौजवानों को हिम्मत दे।